हेलो दोस्तों, एनके इलेक्ट्रिक पे स्वागत है। देखिए आज मेरा पास आया है एक पीसीबी एसएमडी में B4 मॉडल का आया है एक पीसीबी। देखिए कनेक्शन देने से बजर आ रहा है, स्विच में ऑन ऑफ करने से बजर बंद हो रहा है। आज वही दिक्कत है, आज रिपेयर करके सिखाऊंगा आप लोगों को। 2 मिनट में रिपेयर करके सिखाऊंगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। ये देखिए अभी देखिए बीप बंद हो गया, चाउन बंद हो गया। आज देखिए मैं अभी इसका ड्राइव बोल्डर चेक करूँगा, इसका ड्राइव में कोई फॉल्ट है क्या चेक करूँगा फास्ट में। ये देखिए ड्राइव बन रहा है, या भी बन रहा है। एक साइड में 2 चैनल पे बन रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए बन रहा है, एक साइड में और एक चैनल पे बन रहा है। 3 चैनल बन रहा है, एक चैनल नहीं बन रहा है। इसका मतलब इसका ड्राइव भी ख़राब है, ड्राइव ऐसे ख़राब है। ठीक है, अभी मैं ड्राइव ऐसे चेंज करूँगा फास्ट में। बाद में जो और कोई फॉल्ट है उसको रिपेयर करूँगा। फास्ट में इसका ड्राइव बोल्डर्स का फॉल्ट रिपेयर करूँगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक भी कर देना। ये देखिए मैंने मीटर रख दिया कंटिन्यूटी रेंज पे। अभी उसका मॉसफेट चेक करूँगा, मॉसफेट पे कोई दिक्कत है क्या। देखिए ये देखिए मॉसफेट ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। एक 2 चैनल पे ठीक ठाक आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रहा है। नेक्स्ट चैनल पे देख रहा हूँ, मॉसफेट कोई ख़राब भी नहीं है, इसका खाली ड्राइव भी ख़राब है। मॉसफेट ओके है, पूरा मॉसफेट ओके है। चारों चैनल पे मॉसफेट ओके है, कोई दिक्कत नहीं है। आज ये 2 मिनट पे रिपेयर करके दिखाऊंगा, सिखाऊंगा आप लोगों को। देखिए आज अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और एक लाइक भी कर देना। ये देखिए अभी मैं ड्राइव एसी चेंज करूँगा। ये देखिए ड्राइव एसी, मैं ड्राइव एसी को चेंज करूँगा। ये ओपन कर दूँगा, न्यू ड्राइव एसी लगाऊँगा। ये देखिए मैं अच्छी तरह से जूम करके दिखा रहा हूँ। 83202 ये ड्राइव एसी का नंबर है। ये अभी चेंज करूँगा, आप लोग वीडियो में बने रहिए। ये देखिए मैंने ड्राइव एसी रिमूव कर दिया। ये देखिए अभी वहाँ पे मैं नया एक आईसी इंस्टॉल करूँगा। ये देखिए ये आईसी मैंने अभी वहाँ पे बैठाऊँगा। नई आईसी है, 83202 इसका नंबर है। ये देखिए मैंने वहाँ पे बैठा के मैं सॉल्व कर दूँगा ये आईसी। देखिए मेरे हिंदी अच्छे से आती नहीं है, इसीलिए थोड़ा दिक्कत होता है, आप लोग एडजस्ट कर लेना। ये देखिए मैंने रिमूव आईसी को बैठा दिया वहाँ से आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। रिमूव ड्राइव आईसी मैंने बैठा दिया आराम से। ये देखिए कितने अच्छा से बैठाया मैंने, बहुत अच्छा से बैठाया। और ये रिले भी चेंज करना है, ये रिले भी मेरे को चेंज करना है। ये रिले भी मैं चेंज कर दूंगा। ये 12 वोल्ट का रिले है, उसको भी मैं हम चेंज कर दूंगा अभी। ये देखिए मैंने रिले भी ओपन कर दिया। ये देखिए हमारा जो पुराना वाला रिले था मैंने फेंक दिया, अभी नया रिले मैंने लगा दिया। अब मैं ड्राइव आईसी चेक करूँ, सॉरी ड्राइव बोल्डर चेक करूँगा। ये देखिए मैंने बैटरी कनेक्ट कर दिया। ये देखिए बीप चाउन आ रहा है। ये देखिए रिले पे कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है, बीप चाउन आ रहा है। अभी मैं चूस पे ऑन अप करूँगा तो देखिए ये बीप का चाउन चला जाएगा। इसमें वही दिक्कत आ रहा है, अभी बीप चाउन आ रहा है, इसमें वही दिक्कत है। देखिए आज ये बहुत क्रिटिकल फॉल्ट है। ये देखिए मैंने स्विच को ऑन अप कर दिया, ये देखिए बीप चला गया।
ये देखिए बीप देता रहता है, वही दिक्कत है इसमें। ये देखिए अभी मैंने मेन प्रोग्राम IC भी चेंज कर दे रहा हूँ। प्रोग्राम IC, ये देखिए मैंने प्रोग्राम IC भी चेंज कर दे रहा हूँ, उसका बीप नहीं जा रहा है। ये देखिए प्रोग्राम IC मैंने निकाल लिया, ये वाला और एक डालूँगा वहाँ पे नया। ये देखिए मैंने डाल दिया और साथ में अभी मैं डिस्प्ले भी ले लिया, स्विच भी ले लिया। ये देखिए अब उसका बीप चला जाएगा। ये रिपेयर हो गया, आराम से रिपेयर हो गया। देखिए ऑन ऑफ हो रहा है, कोई अभी कोई बीप का चाउन नहीं है, कुछ भी नहीं है। 2 मिनट में मैं रिपेयर करके दिखा दिया आप लोगों को। देखिए मैंने ऑन कर दिया। अभी फिर से मैं ड्राई वोल्टेज चेक करूँगा। देखिए थोड़ा दिक्कत हो गया, कैमरे में मल्टीमीटर का पूरी तरह नहीं आया। ये देखिए क्या करूँ, खुद ब खुद वीडियो बना रहा हूँ इसलिए ये ऐसा दिक्कत आ रहा है। ये देखिए वोल्टेज बन रहा है 11 तक, 12 के करीब बन रहा है ड्राई वोल्टेज 12। ये देखिए 4.9 5 वोल्ट की तरफ बन रहा है। पूरा ओके है, हमारा PCB पूरा ओके हो गया। मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब